डॉक्टर साहब देखना, मेरे बच्चे को पता नहीं क्या हो गया है, ये कल से पोटी बहुत कर रहा है। अच्छा, ये देखिए आपके बच्चे का ना कल को पोटी का चेकअप होगा। आप इसकी पोटी लेके आ जाना एक डब्बे में करके। डॉक्टर साहब यस। ये लीजिए, आपने बच्चे की पोटी के चेकअप के लिए बोला था। ये तो कड़ी है। क्या? डॉक्टर साहब जल्दी से मुझे अपना फोन दीजिए। पर हुआ क्या? मेरे पति गलती से गलत डिब्बा ले गए।